नेक क्रैक करते हो रोज, सेटिस्फाइंग लगता है ना? बट सच ये है, आप अपनी नेक को धीरे धीरे डैमेज कर रहे हो। जब आप नेक क्रैक करते हो ना, तो एक्चुअली आपकी बोन नहीं टूट रही होती है, बट आपके जॉइंट्स के अंदर एक फ्लूइड होता है जिसमें छोटे छोटे गैस के बबल्स होते हैं। जब आप सडनली ट्विस्ट करते हो या स्ट्रेच करते हो तो बबल्स पॉप होते हैं और वही क्रैक साउंड आता है। बट प्रॉब्लम कहाँ है? अगर आप नेक को रोज रोज क्रैक करते हो तो आपके लिगामेंट्स जो नेक को सपोर्ट करते हैं वो धीरे धीरे ढीले पड़ने लगते हैं और नेक अनस्टेबल हो जाती है। मसल्स का बैलेंस भी बिगड़ जाता है, कुछ टाइट कुछ वीक हो जाते हैं और वर्स्ट पार्ट, आपको लगता है रिलीफ मिल रहा है, बट आप फ्रीक्वेंटली ये करते रहोगे तो आपके नेक की प्रॉब्लम और वर्स्ट हो जाएगी। तो अगर आपको हल्का नेक पेन है, इंस्टेड ऑफ क्रैकिंग ये करो। फर्स्ट थिंग इज नेक स्ट्रेचेस। अब मैं आपको जो एक्सरसाइज बताऊंगी वो आपको सारे ही 5 सेकेंड होल्ड करने हैं। लेट्स स्टार्ट विथ फर्स्ट पोजिशन। रोटेट टू लेफ्ट, rotate to right, then side bending, another side, then look up and down. Second, posture fix करो, मोबाइल आई लेवल पे लाओ, लैपटॉप पे सीधा बैठो। थर्ड, strengthening exercises, strong muscles मतलब less need to crack. फोर्थ, जो भी लैपटॉप पे बैठ के घंटों काम करते हैं उन्हें ब्रेक लेना चाहिए हर 30-40 मिनट्स में। सेम पोजीशन में मत बैठो। ये सब करोगे तो नेक क्रैक करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ये वीडियो उनको भेजो जिन्हें नेक क्रैक करने से मजा आता है।